हेलो एवरीवन, कैसे आप लोग? देखिए, ग्लोबल स्टॉक टेक ड्राफ्ट कॉल्स फॉर फेजिंग आउट फॉसिल फ्यूल। तो क्या है ये देखते हैं। फॉर द फर्स्ट टाइम अ की डॉक्यूमेंट बीइंग नेगोशिएटेड एट द यूनाइटेड नेशंस एनुअल क्लाइमेट चेंज समिट COP28 UAE हैज अंडरलाइन द नीड फॉर द वर्ल्ड टू डू अवे विद ऑल फ्यूल्स इन इट्स ड्राफ्ट टेक्स्ट एज द फर्स्ट वीक ऑफ नेगोशिएशन ऑफ COP28 नियर्स एन एंड। द लेटेस्ट वर्जन ऑफ ग्लोबल स्टॉक टेक GST ग्लोबल स्टॉक टेक इंक्लूड्स द क्लॉज कमिटिंग ऑल सिग्नेटरीज टू एन ऑर्डरली एंड जस्ट फेज आउट ऑफ फॉसिल फ्यूल। फेज आउट मेरे हिसाब से है कि कंप्लीटली बंद करो। द समिट्स लोकेशन इन द UAE अरब एमिरेट्स अ पेट्रो स्टेट एंड द COP लीडरशिप राइज टू ऑयल हैव इन्फ्लुएंस्ड लैंग्वेज इन द GST। तो ये इसका जो लैंग्वेज है थोड़ा इन्फ्लुएंस हुआ है। सेट द पर्सन क्लोजली इन्वॉल्व इन नेगोशिएशन इन प्रीवियस ईयर्स क्लाइमेट टॉक्स हैव जनरली सर्वाइव अराउंड द नीड फॉर द वर्ल्ड टू वीन इटसेल्फ अवे फ्रॉम कोल बट नेगोशिएशंस हैव जनरली एंडेड इन अ स्टेलमेट। हाउएवर विद द साइंस बिकमिंग मोर एम्पैथिक दैट एनी होप ऑफ कीपिंग अ ग्लोबल टेम्परेचर बिलो 1.5 डिग्री सेल्सियस रिक्वायर सिग्निफिकेंट कट इन एमिशन and fossil fuel responsible for 80% of them. It is a mention in early draft. It's mentioned in early draft is significant. तो चलिए एंड में देखेंगे समरी। द ग्लोबल स्टॉक टेक GST द फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड सिंस 2015 एक्सपेक्टेड टू टेक स्टॉक ऑफ इम्प्लीमेंटेशन ऑफ पेरिस एग्रीमेंट assess the progress made towards the goal of preventing increase from going beyond 2 degree Celsius, preferably 1.5 degree Celsius, and guide countries to in updating their commitments to reduce greenhouse gas emission. The GST is only one of many negotiation track. There are separate draft expected, for instance, on finance and adaptation. After intensive discussion in each draft expected to last at least until next Thursday, a final declaration of agreement is expected to take shape. Energy efficiency pledge. Yeah. The GST also includes the clause calling for tripling renewable energy capacity globally by 2030 compared to the 2022 levels, 11,000 gigawatt, and doubling the global average annual rate of energy efficiency improvement compared to 2022 level to 4.1% by 2030. This was first formally articulated during the G20's leaders summit in Delhi, though at a time there was no mention of providing energy efficiency. In Dubai, India was not among 118 signatories to the energy efficiency pledge, which laid down the directive reportedly on the ground that it came with a caveat to give up the use of oil. So India ne isko sign nahi kiya, bola ki bhai abhi tum coal use kar rahe hain. Also mentioned the importance of the transition to sustainable lifestyle and sustainable of consumption and production in efforts to address climate change and encourages efforts towards transition to sustainable lifestyle, sustainable of consumption, a sentiment that undergirds the mission life movement articulated by Prime Minister Narendra Modi. So, this mission life ko bhi text mein dala gaya usse inspiration lekar ke. No clear roadmap. There are 193 separate points spread out over the 24 pages of the GST draft. Several layout options that country can agree to opt, reject or avoid mention of in final agreement. Independent experts have seen the draft said that in its current format, it would need multiple points of contention. The mention of phasing out of fossil fuel is big. There is also a separate language on ending coal as well as phasing out inefficient fossil fuel subsidies that will be disputed, said Vedi, a fellow of Council of Energy, Environment and Water. Others described the text as disappointing, as it gave no roadmap yet on how to actually implement the GST. The text as it stands is too large, vague and lack clear language on how countries should report progress and goals, said Suruchi Bhadwal, senior fellow and associate editor at the Energy Resource Institute.
अब आप देखिए, इसमें हमारे लिए इम्पोर्टेंट क्या है, चलिए यहाँ पे देखते हैं। सबसे पहले हमारे लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है जीएसटी, ग्लोबल सेकंड, ग्लोबल स्टॉक टेक ड्राफ्ट। तो इसको ये आ रहा है आपका पहली बार आपके COP 28 में। कहाँ पर हो रहा है ये? दुबई। ठीक है, इसमें क्या क्या बात हुई है? फॉसिल फ्यूल के फेज आउट करने की। ठीक है, क्यों ये फेज आउट करना क्यों जरूरी है? क्योंकि हमें एमिशंस कट डाउन करने है। ठीक है, एमिशंस कट डाउन करने है, और 80% ऑफ एमिशन आर ड्यू टू फॉसिल। एमिशन कट डाउन क्यों करने हमें? क्योंकि 1.5 डिग्री सेल्सियस वाला टेम्परेचर हमें मेंटेन करके रखना है, और 2 डिग्री सेल्सियस के बियॉन्ड हमें नहीं देना है। तो ये तो एक चीज होगी। ठीक है, और देखिए ये रहा 1.5 डिग्री वाला मेंटेन करना है। फॉसिल फ्यूल आर रिस्पॉन्सिबल फॉर 80%। ठीक है, हाउएवर द साइंस ऑफ, ठीक है ये लिख लिया। अब अगले पेज से देखते हैं क्या क्या इंपॉर्टेंट है। ये 2015 में पहली बार आया था, 2015 पेरिस एग्रीमेंट्स से आया है। ठीक है, और यहीं पे वही प्रेफरेबली जो टेम्परेचर की बात हो रही है, यहाँ पे स्टेटेड कमिटमेंट्स यहाँ पे मेंशन होना चाहिए। इस टी में क्या मेंशन होना चाहिए, होना चाहिए? सबसे पहला चीज स्टेटेड कमिटमेंट कंट्रीज। ठीक है, और सेकंड मेंशन होना चाहिए यहाँ पे आपका स्टेटेड, ये हो गया पहला, ये हो गया दूसरा ग्रीन हाउस गैस एमिशन। तो यहाँ पर चला गया, कोई बात नहीं, यहाँ पे लिख लेते हैं। तो जीएसटी हम या जीएसटी आपका स्टॉक टेक रिपोर्ट ग्लोबल। ठीक है, इसमें आपके फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड, फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड फॉसिल फ्यूल को कट डाउन फेज आउट करने को लिखा गया है। क्यों? फॉसिल फ्यूल आर 80% ऑफ एमिशन ऑफ ग्रीन हाउस गैस। ठीक है, पहली बार इसका मेंशन हुआ था 2015 में पेरिस एग्रीमेंट में। और ये हमें फॉसिल फ्यूल को कट डाउन क्यों करना है, हमें 1.5 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर इससे ऊपर नहीं होने देना है, और 2 डिग्री वाला सेल्सियस जो है टेम्परेचर उससे तो बिल्कुल ही नहीं। और फाइनल डिक्लेरेशन ऑफ एग्रीमेंट जाएगा वो फैस लिखवाया। इसके जीएसटी में दो मेंशन होने चाहिए, पहला ग्रीन हाउस गैस को कट एमिशन कैसे किया जाए, और सेकंड आपका कंट्रीज का गाइड होगा। अब देखिए थर्ड एनर्जी प्लेज क्या है, ट्रिपलिंग इनटू 3 टाइम्स रिन्यूएबल को। ठीक है, ट्रिपलिंग ऑफ रिन्यूएबल एनर्जी कैपेसिटी बाय 2030, ये एक चीज हो गया। और इसमें जो है इंडिया का हमने देख लिया, एनर्जी एफिशिएंसी प्लेज में इंडिया नहीं था,
इंडिया इसको साइन नहीं किया है एनर्जी प्लेज को, और इम्पोर्टेंस यहाँ पे जो लाइफस्टाइल लाइफ जो इंडिया का इनिशिएटिव है उससे बहुत यहाँ पे इन्फ्लुएंस हुए हैं सारी चीज़ें। और रोड मैप आप देखिए ये क्लियर नहीं, इसको बोल रहे इनएफिशिएंट, ठीक है, टू बिग, नो क्लियर रोड मैप, देयरफॉर डिसअपॉइंटिंग, लार्ज वे, लैक क्लियर लैंग्वेज, ठीक है, ये सारी चीज़ें इसको बोली जा रही है जो रिपोर्ट है आपका। तो अभी तो इसको लार्ज वेग एम्बिगुअस नो क्लियर लैंग्वेज, ये सारी चीज़ें इसको बोली जा रही हैं। तो बस इतना ही था इस आर्टिकल में जानने के, जीएसटी ग्लोबल स्टॉक टेक रिपोर्ट पता होना चाहिए, बस इतना ही था। थैंक यू गाइस, प्लीज़ अचीव ऑल योर ड्रीम्स।